लोग काफिले में वहां को निकलेंगे और शिवजी चौक से होते हुए तहसील में पहुंचेंगे और तहसील से जब वापस बाहर आकर सड़क पर क्योंकि आज हालात बहुत बुरे हैं, किसान को चारों तरफ से मारने की योजना सरकार ने बना रखी है। जो भी आफत आती है वो किसान के ऊपर आती है। आहो कोई बात नहीं। रोड भी बंद हो सका और वहां से सब कुछ हो सका। तो 23 तरीक को खाने को होगा।